हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे जो कि कोरक डीएस है, जो कि पुरानी से पुरानी खांसी के लिए उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, क्या यूज है, क्या साइड इफेक्ट है, क्या कंपोजिशन है, सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करें। आइए हमारी सबसे पहले आप सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है जो मेरी वीडियो रोज देखते हैं वो मेरे चैनल डॉक्टर कैलीराज मेडिकल वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि सबसे पहले मेरी नई वीडियो आप तक पहुंच सकें और आपको मेडिकल लाइन से जुड़ी सभी जानकारी मिलती रहे। आइए अब हम सबसे पहले कोरक डीएस सिरप के यूज के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है और इसकी डोज क्या है। सबसे पहले हम बताते हैं कि इसका यूज एलर्जिक खांसी में, सूखी खांसी में, गीली खांसी में अर्थात सभी प्रकार की खांसी में इसका यूज किया जाता है। आइए अब डोज के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी डोज क्या है। एडल्ट में 10-10 ml 3 या 2 टाइम दे सकते हैं। गुनगुने पानी के साथ में अगर इसको पिलाया जाए तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। आइए हम इसके कंपोजिशन के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें क्या क्या कंपोजिशन मिलाए गए हैं। इसमें 2 कंपोजिशन मिलाए गए हैं। नंबर 1 डेक्सामेथासोन, नंबर 2 क्लोरफेनिरामाइन। लास्ट में प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। इसका क्या प्राइस है। ये 100 से 120 रुपये में किसी मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।